Welcome students. Today we have taken topic of class 11, that is mole concept. This topic is included in class 9th also, Betaji. This is very basic topic, very basic concept. Actually, this concept is based on unitary method. Whenever you go to the market and purchase 1 dozen banana or 1 packet of pencil, then you calculate on your fingers how much money you have to give to the shopkeeper for purchasing your selected items. That same method is included in mole concept also, that is unitary method. Okay, so we are starting with the concept. 1 mole of any substance. 1 mole is a number, beta ji, like 1 dozen, 1 pair. 1 dozen means 12 items, theek hai? 1 pair means 2 items. Similarly, 1 mole of any item, 1 mole of any substance will be equal to this number. This is the Avogadro number. This is the Avogadro number. If your substance is atomic, then 1 mole of the substance will contain this number of atoms. That is 6.022 into 10 raised to the power 23 atoms. If your substance is molecular, then 1 mole of that molecule will contain Avogadro number of molecules. Again, beta ji, 1 mole of the substance or 1 mole of the atoms or molecules will be equal to the gram atomic mass or the gram molar mass. What is the gram atomic mass or what is the gram molar mass? Simply call the molar mass gram atomic mass. If the substance is atomic, the mass of 1 mole of the atoms in grams is called gram atomic mass. If the substance is molecular, then the mass of 1 mole of the molecules in gram is called gram molecular mass. This gram atomic mass or gram molecular mass, simply called molar mass, means the mass of 1 mole of the substance. These 3 terms was there in class 9 also. But is in class 11, beta ji, this 4th term has been included. This 4th term is basically used for the substance when the substance is in gaseous phase. This term is, beta ji, volume. This term is volume. Means 1 mole of the gaseous substance. 1 mole of the gaseous substance will be equal to 22.4 liter. Or 22.4 decimeter cube, or 1 mole of the gaseous substance will be equal to 22400 milliliter or centimeter cube. ठीक है? This is in liter decimeter cube, and this amount is in milliliter or centimeter cube. But beta ji, this thing keep in mind that this volume of the gaseous substance is measured at STP. What is STP? STP here is the standard temperature and pressure conditions. What are these? Temperature is 273 Kelvin and the pressure is 1 atmospheric pressure. ठीक है? So let's start with the numericals. Let's start with the use of mole concept in solving these numericals. ठीक है? Basically, students find difficulty in solving the numericals, but I'm giving the simplest method for solving this numerical. Basically, what you have to do, that is you have to find 2 terms out of these 4. You have to find out only 2 terms out of these 4. One which is given and one which is to be calculated. Which is given, you have to write on left hand side, and which is to be calculated, you have to write on right hand side. Okay, let's begin with the first question. Question is, calculate mass of an atom of silver. सिल्वर के लिए है क्वेश्चन, आपको सिल्वर के एक एटम का मास कैलकुलेट करना है. तो कैलकुलेट क्या करना है? मास. तो आप यहां लिखेंगे ग्राम मोलर मास या ग्राम एटॉमिक मास. सिंपली मोलर मास यू कैन राइट. ठीक है, तो किसके लिए आपको करना है बेटा जी? आपने मास लिख दिया एटम, तो आप यहां पर लिखेंगे एटम्स. ठीक बेटा जी, अब आप सिल्वर के लिए कितने एटम्स में कितना मोलर मास होता है वो लिखना है, वो यहां से देख के लिखेंगे. सिल्वर के लिए एटम्स, एटम का नंबर यहां से लिखा 1. सिल्वर का 1 एटम नहीं, यहां से एटम्स का लिखना है ये वाला, ये मोल है
एटम्स के लिखना है बेटा जी 6.022 × 10^23 एटम्स। सिल्वर के इतने एटम्स का मास कितना होता है 108 ग्राम। ठीक है, तो आपको वन एटम का निकालना है बेटा जी, कैसे निकालेंगे 108 डिवाइडेड बाय 6.022 × 10^23 विच विल कम्स आउट टू बी 1.79 × 10^-22 ग्राम। सिमिलरली यू विल कैलकुलेट द सेकेंड वन दैट यू हैव टू कैलकुलेट अगेन मास। ठीक है, सेकेंड वन सेकेंड पार्ट ऑफ फर्स्ट व्हाट इज दैट यू हैव टू कैलकुलेट मास। अगेन यू हैव टू राइट मोलर मास फॉर मॉलिक्यूल्स, यू विल राइट मॉलिक्यूल्स हेयर ओके विच इज टू बी कैलकुलेटेड दैट यू विल राइट ऑन राइट हैंड साइड एंड विच इज गिवेन दैट यू विल राइट ऑन लेफ्ट हैंड साइड। नाउ मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स कितने हैं बेटा जी यहाँ पर एवोगैड्रो नंबर 6.022 × 10^23 मॉलिक्यूल्स हैं। मोलर मास किसके लिए, CO2 के लिए। मोलर मास कैलकुलेट करना आपको आता है कितना होता है बेटा जी 44 ग्राम। CO2 का इतने मॉलिक्यूल्स का मास होता है 44 ग्राम, तो वन मॉलिक्यूल का कितना होगा बेटा जी 44 डिवाइडेड बाय एवोगैड्रो नंबर विच विल कम्स आउट टू बी 7.3 × 10^-23 ग्राम। ठीक बेटा जी, नाउ सेकेंड क्वेश्चन में बेटा जी यू हैव टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स, सो यू विल राइट मोल्स ऑन राइट हैंड साइड। यू हैव टू कैलकुलेट नंबर ऑफ मोल्स फॉर 392 ग्राम ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड, 392 ग्राम दैट इज मोलर मास यू विल राइट ऑन लेफ्ट हैंड साइड। तो सल्फ्यूरिक एसिड के लिए कितने मोलर मास में कितना मोल्स होता है यहां से लिखेंगे बेटा जी। मोलर मास सल्फ्यूरिक एसिड का कैलकुलेट करके आता है 98 ग्राम। कितना मोल होता है बेटा जी 1 मोल, 98 ग्राम में 1 मोल, तो 392 ग्राम में आपको कैलकुलेट करना है कितने मोल होंगे बेटा जी 1 / 98 × 392 कितना आएगा बेटा जी। सेकेंड का इट विल कम आउट टू बी 4 मोल। ठीक है, नेक्स्ट यू हैव टू कैलकुलेट बेटा जी अगेन मोल फॉर वॉल्यूम, मोल फॉर वॉल्यूम यू हैव टू कैलकुलेट मोल फॉर वॉल्यूम। CO2 की वॉल्यूम हमें दिया हुआ है बेटा जी 44.8 लीटर, तो हम पहले CO2 के लिए देखेंगे कि कितने वॉल्यूम का कितना मोल्स होता है, कितना वॉल्यूम है। हमें यहाँ पर लीटर दिया हुआ है तो हम लीटर वाला वॉल्यूम यूज करेंगे। कितना होता है 22.4 लीटर CO2 का, कितना मोल कंटेन करता है बेटा जी 1 मोल। ठीक है, अब यहाँ से देखना है कितने में कैलकुलेट करना है 44.8 लीटर का आपने कैलकुलेट करना है बेटा जी 1 / 22.4 × 44.8 बेटा जी इट विल कम्स आउट टू बी 2 मोल, इट विल कम्स आउट टू बी 2 मोल। व्हेन यू विल कैंसिल इट यू विल गेट 2 मोल। ओके, नाउ द थर्ड बेटा जी यू हैव टू कैलकुलेट मास, सो यू विल राइट मोलर मास, you will write molar mass on right hand side. You have to calculate molar mass for moles, you will write moles on left hand side. तो बेटा जी calculate mass of 0.1 mole of KNO3 potassium nitrate के लिए आपको mass calculate करना है। तो पहले आप पता लगाएंगे कि potassium nitrate के लिए कितने moles में कितना molar mass होता है। ये रहा potassium nitrate हो या कुछ भी हो उसके 1 mole के लिए कितना मास होता है उसका मोलर मास। तो बेटा जी पोटेशियम नाइट्रेट के लिए जब आप मास कैलकुलेट करेंगे पोटेशियम का रखेंगे 39, नाइट्रोजन 14, ऑक्सीजन के लिए रखेंगे 3 × 16, देन इट विल कम्स आउट टू बी 101 ग्राम। तो पोटेशियम नाइट्रेट के लिए बेटा जी 1 मोल में 101 ग्राम होते हैं, तो 0.1 मोल में कितने होंगे 101 × 0.1 इट विल कम्स आउट टू बी 10.1 ग्राम, 10.1 ग्राम बेटा जी। ठीक है, नाउ द सेकेंड पार्ट
Now the second part, you have to calculate mass again. It means molar mass. You have to calculate mass for 112 cm³, yani volume of hydrogen at STP. The volume which is given to you in this question, beta G, is measured at STP. So it will be very simple to calculate. अगर STP पे है तो बहुत easy हो जाता है. अगर STP पे नहीं है तो बेटा जी हमें उसको STP पर convert करना पड़ता है. ठीक है, हाइड्रोजन बेटा जी मैंने यहाँ पर हाइड्रोजन लिखा है. मैं आपको यहाँ नहीं बता पा रही हूँ कि यहाँ पर H है या H2 है. अगर आपको एटम्स का पूछा हुआ होता तो आप H लेते. अगर आपको यहाँ पर मॉलिक्यूल का पूछा हुआ होता तो आप यहाँ पर H2 लेते. ठीक है बेटा जी, लेकिन यहाँ पर पता नहीं चल रहा तो कैसे पता लगाएंगे. ये बेटा जी वॉल्यूम है. वॉल्यूम यहाँ पर हमने पढ़ा था कि ये जो टर्म है ये गैशियस के लिए होती है. तो यहाँ पर इसका मतलब हाइड्रोजन जो है वो एक गैस है और गैशियस है. हाइड्रोजन का फॉर्मूला क्या होता है बेटा जी, H2. और H2 है तो मोलर मास कितना होगा, 2 ग्राम. ठीक है बेटा जी, तो 2 ग्राम वॉल्यूम है. कितना लेना है, इसने सेंटीमीटर क्यूब में यूज किया है तो आप भी सेंटीमीटर क्यूब का टर्म लेंगे. दैट इज 2 × 400 सेंटीमीटर क्यूब में होता है बेटा जी 2 ग्राम. इतने वॉल्यूम में इतना ग्राम, तो कितने वॉल्यूम में पूछा हुआ बेटा जी, 112 cm³ में पूछा हुआ है. कैलकुलेट कर देंगे 2 / 2 × 400 × 112. इट विल कम्स आउट टू बी बेटा जी 0.01 ग्राम. ठीक है बेटा जी. नाउ द लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, यू हैव टू कैलकुलेट वॉल्यूम एट एसटीपी. यहां पर आपने कैलकुलेट करना है वॉल्यूम एट एसटीपी. अगर ये टर्म यूज करेंगे तो अकॉर्डिंगली एसटीपी पर ही आएगा हमारा आंसर. किसके लिए यूज करना है, गिवन है बेटा जी 14 ग्राम. तो सबसे पहले हम यहां पर लिख देंगे मोलर मास क्योंकि ग्राम गिवन है. अब ध्यान से देखते हैं, 14 ग्राम नाइट्रोजन के लिए आपको निकालना है वॉल्यूम. तो पहले हम बेसिक लिखेंगे यहां से, नाइट्रोजन के लिए कितने मोलर मास का कितना वॉल्यूम होता है. तो पहले तो यहाँ पे ये पता लगाना बहुत जरूरी है बेटा जी कि जो नाइट्रोजन है ये N है या N2 है. या तो गिवन होता नाइट्रोजन एटम या गिवन होता नाइट्रोजन मॉलिक्यूल, कुछ भी गिवन नहीं है. यहाँ पर हमें गिवन है कि इस क्वेश्चन में बेटा जी वॉल्यूम कैलकुलेट करना है. वॉल्यूम मैंने बताया था किसके लिए यूज करना है, गैशियस के लिए. यानी नाइट्रोजन जो है वो गैशियस है यानी N2 है. तो N2 का जो मोलर मास होगा कितना करेंगे बेटा जी, 28 ग्राम. N2 का मोलर मास जब आप कैलकुलेट करेंगे 28 ग्राम. ठीक है, तो 28 ग्राम में वॉल्यूम, वॉल्यूम में दो चीजें हैं, हमें देखना है किसमें यूज करना है. हमें यहाँ पर निकालना है, कुछ भी नहीं बोला हुआ, बस बोला हुआ है कैलकुलेट वॉल्यूम एट एसटीपी. यानी हम किसी में भी लिख सकते हैं, हम बेसिकली लिख देते हैं 2 × 400 cm³. N2 गैस के लिए इतने ग्राम का इतना वॉल्यूम होता है. तो N2 गैस के लिए 14 ग्राम में कितना वॉल्यूम होता है, तो 14 ग्राम का निकालेंगे बेटा जी 2 × 400 / 28 × 14. इट विल कम्स आउट टू बी 11.2 लीटर. ठीक बेटा जी, 28 ग्राम के लिए इतना, तो 14 ग्राम के लिए 11.2 लीटर. ठीक, नेक्स्ट द लास्ट पार्ट ऑफ द लास्ट क्वेश्चन इज यू हैव टू कैलकुलेट वॉल्यूम. अगेन यू विल राइट वॉल्यूम ऑन राइट हैंड साइड विद मोल्स. यू हैव टू कोरिलेट दिस वॉल्यूम विद मोल्स. यू हैव टू राइट मोल्स. अब हमें लिखना है बेटा जी कितने मोल्स का कितना वॉल्यूम होता है. यहां से साफ साफ दिख रहा है कि 1 मोल के लिए कितना वॉल्यूम होता है. 1 मोल के लिए वॉल्यूम होता है बेटा जी 2 × 400 cm³. तो 1.5 मोल के लिए कितना करेंगे, 2 × 400 × 1.5. इट विल कम्स आउट टू बी 33.6 लीटर बेटा जी. ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट द मोल कांसेप्ट बेटा जी. थैंक यू.